दोस्तों मैं शाहबाज आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ इलेक्ट्रिक पॉइंट में। और दोस्तों आज मैं आपको एप्पल का चार्जर ठीक करना सिखाऊंगा। तो दोस्तों जो आप अपनी स्क्रीन पर चार्जर देख रहे हैं वह एप्पल का है और उसके अंदर प्रॉब्लम ये है कि वह खराब है। तो दोस्तों इसकी जो चार्जिंग वायर है वह खराब है। तो आज मैं आपको यह बताऊंगा कि इस चार्जिंग वायर को किस तरीके से ठीक किया जाए। और दोस्तों अगर आप इस वायर को मार्केट से परचेज करेंगे तो आपको 1500 से लेकर 2000 के बीच में पड़ेगी। तो क्यों ना आप अपनी पुरानी वायर को ही ठीक कर लीजिए। तो आपको आज मैं स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ कि इसको ठीक कैसे करें। तो दोस्तों सबसे पहले आप इसके अगले पोर्ट को ओपन कर लीजिए। और आप वहां देखेंगे कि वहां पर आपको 4 कनेक्शन मिलेंगे। तो इन 4 कनेक्शन को आप ये समझिए कि इसमें 2 कनेक्शन आपकी चार्जिंग के हैं और 2 कनेक्शन इसकी डेटा वायर के हैं। तो मैं आज आपको ये बताऊंगा कि कौन से कनेक्शन में आपको कौन सी वायर लगानी है। तो दोस्तों ये जो हरी वाली वायर है ये हमारी 0 वोल्ट की सप्लाई है और जो रेड वाली वायर है इसके अंदर हमारी 4.9 वोल्टेज है, यानी कि 5 वोल्टेज है। तो दोस्तों इसको कनेक्ट करने के बाद इसमें आप ये पिन देखिए, दोनों पिन आपस में शॉर्ट है। और जो अगली चौथी वायर है ये आपकी डेटा केबल के लिए। और दोस्तों इस डेटा केबल की वायर को आप शॉर्ट कर दीजिए जैसे हमने अपनी वीडियो में शॉर्ट कर रखा है। जब आप इस वायर को आपस में शॉर्ट कर देंगे तो जब आप इसको कनेक्ट करेंगे तो आपके मोबाइल को पता चल जाएगा कि इसको चार्जिंग करनी है, ना कि डेटा मोड पर लगाना है। तो इस तरह से दोस्तों आप अपना पुराना आईफोन की चार्जिंग वायर को ठीक कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो हमारी अच्छी लगी प्लीज वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल से जुड़ रहना चाहते हैं और इस तरह कमाल की वीडियो अपने ईमेल पर अपने मैसेज पर रिसीव करना चाहते हैं तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। अस्सलाम वालेकुम।